एक बार जस गाओं में इसा मसी रहते थे इसा मसी ये सब होता हुआ देखकर रुक गये और वो लोगों की बीड़ के पास गये और पहले तो उन्हेंने लोगों को रोका और पूछा कि तुम सब इस इस्तरी को क्यों मान रहे हो तब ही वहाँ खड़े कुछ नाराज लोगों ने कहा कि ये सरित्रहीन है ये डायन है इस नशादी के बाद इस इस्तरी ने दूसरे पुरुषों से संबंद बनाये है इसलिए इस समाज में रहने का कोई अधिकार नहीं है इसा मसी ने कुछ दिर शांत रहकर इस लड़की से उस महिला से पूछा कि बेटा क्या ये जो लोग कह रहे हैं कि ये सब सच है उस महिला ने रोते हुए कहा जी हाँ ये सच है फिर उन्हें पूछा कि क्या तुम्हें अपनी गलते सुधारने का अगर मौका दिया जाए तो क्या अपने गलते सुधारना चाहोगे उस महिला ने रोते हुए कहा जी हाँ अगर मुझे केवल एक मौका दे दिया जाए तो मैं अपने गलती सुधार ना चाहती हूँ परंतु दूसरी और लोग मानने को तयार ही नहीं थे वो खुद इशा मस्य से कहने लगे कि आप हट जाओ इशू हमें इस महिला को सबक सुखाने दो ऐसी बुरी स्थरी को तो दंड मिलना ही चाहिए ऐसी बुरी स्थरी को समाज में रहने का कोई अधिकार नहीं है ऐसी इस तरी हमारे समाज के लिए हानिकारक है इसा मस्य अब सोच में पड़ गए और कुछ दिर सोचने के बाद उन्हें कहा कि ठीक है आप सभी में से केवल वो ही लोग पथर डंडे से इस इस्थरी को मारे जिसने आज तक कोई गलती नहीं की है जिसने आज तक कोई भूल से भी पाप नहीं किया है केवल ऐसा वेक्ते ही इस महिला को डंड दे सकता है अन्य था हमें खुद की गलतीयों को खुद को शमा करने और दूसरों की गलतीयों को लिए उनको सजा देने का अधिकार नहीं है ये सरासर अन्याय है अब वहां सभी लोग सोच में पढ़ गए सभी इस्तरी और पुरुष जो जो उस महिला पर अत्याचार कर रहे थे उसे बुरा भला कह रहे थे उसे चरितर के बारे में बुरा सुरा रहे थे वो सभी सोच में पढ़ गए और सभी एक दूसरी के और देखने लगे कि कौन आगे बढ़के उस इस्तरी को मारता है और कुछ दिर बाद उन सभी को अपनी गलती समझ आ गई उन सभी नेशो के साथ सामने जाकर माफी मांगी और उस महिला को उठाया और उन्होंने माना कि हाँ हमें से ऐसा कोई भी नहीं है इसलिए हमें इस इस्तरी को मारने का कोई अधिकार नहीं है को सब्सक्राइब पडिर लूठाग है प्रहीं प्रहीं उसलिए है प्रहीं है झाल-टिर डिंफटी नहीं है यह वाँज पुषैंज शेच्वित को अश्च्राइब च्रहीं है और रुब रज़ ग रल्फो टो अबर को लूट झाल हो यड्या झालाओ झाल यूड़ सब्सक्राइव अब्श्राइब तो लिए अबर वेडिलेश, िब्ली टिए एव घने को सार॥ आट फूल झालाओ झालाओ प्रिए जालाओ यूडू झालाओ वाट भी इछ जालाओ त